दीर्घ दिन स्वप्न थिला रेल लाइन संजोग किंतु आज से रेल लाइन संजोग न हो भंजनगर माधेपुर कनेक्शन होती प्रतिवाद रे भारतीय जनता युव मोर्चा पक्षर आज जिलापाल महोदय को आम मुख्यमंत्री उद्देश्य दावीपत्र प्रदान किंतु दुर्भाग्यर विषय ए कंधमालवासी यार सांसद रेलवे बोर्ड सदस्य अच्छा सदस्य थाई मध्य कंधमाल जिला को रेल संजोग करा हूँ कंधमालवासी अति दुर्भाग्यजनक से केवल आदिवासी ना जो भोट ने किंतु आदिवासी आदिवासी बहुत अंचल कंधमाल जिला ए कंधमाल जिला को तांकर माने जो प्रकार मनोभाव अच्छी जो जनता चाहती रेल संजोग विकास हाँ रेल जिते बेल संजोग हे कंधमाल आर्थिक विकास हाँ से आर्थिक विकास बाधक साजुंट एठिकार सांसद महोदय से जदि चाहते सांसद महोदय जेहेतु रेल बोर्ड सदस्य ए कंधमाल रेल संजोग हाँ आमर कंधमालवासी जो दीर्घ दिन स्वप्न था गोपालपुर संबलपुर भाया फुलवाणी रेलपथ ताकु विगत दिन रे राज्य सरकार जो ओरिडिल कंपनी माध्यम रे सर्वे करुचंती सर्वे संस्था सांगरे भितरिया डील करी जमी जोगाइ देवा कु सक्षम न होई से लाइन टी को भंजनगर रु दसपला जो माधवपुर अच्छी दसपला बौद्ध बोर्डर से ठेली देती आपण मैंने समस्ते जानते केन्द्र सरकार यही रेल लाइन पर 1 कोटी टंका गत वर्ष बजेट घोषणा कर सारी से ही आधार रे राज्य सरकार जमी जोगाई देवा कथा किंतु राज्य सरकार कोठी ना कोठी फुलवाणी प्रति कंधमाल जिला प्रति वैमातृक मनोभाव रखा जो आज फुलवाणी रेलपथर विच्युत हो पड़ी तो यार प्रतिवाद रे आज आम मुख्यमंत्री उद्देश्य रे जिलापाल जरिया गोटे दाबीपत्र आम दाबी जनईचु जे जदि सप्ताहटे भितर राज्य सरकार एथि निमन्ते कौनसी निष्पत्ति न नियंती ताहले आगामी दिन रे आमे जिलावासी समर्थन नहीं राजरास्ता को ओल्लबू एवं दुर्बार आंदोलन करूँ जिते दिन जाए फुलवाणी को रेलपथ संजोग हेबो नाही मानचित्र रे फुलवाणी रो परिवर्तन हेबो नाही पूर्व आधारित रो रेलपथ रो मानचित्र परिवर्तन हेबो नाही सेते दिन जाए आमर आंदोलन जारी रहिबो एवं आमर दाबी रहिबो जे फुलवाणी को संजोग हेउ गोपालपुर संबलपुर रेल लाइन टी निश्चित भाव रे केही भी एटा दल मत निर्विशेष रे एटा समस्तंकर अधिकार अछि ए दाबी को समस्ते उठेबा कथा केवल भारतीय जनता पार्टी नुहे जो माने भी ए दाबी को उठौछन्ती आमे तांकर संगे अछु एवं आमे समस्तंकु दल मत निर्विशेष रे आमे मध्ये अपील करूछु जे याकु समस्ते समर्थन करंतु एवं एहा आमर समस्तंकर जो आशा स्वप्न अछि ताकु आमे साकार करिबा लढाई करिकि आमे आमर हक आनिबा।